गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल पागल फूडी, जहाँ हम है दीवाने खाने के। सो गाइस, आज मैं आपके सामने एक न्यू टेस्टी चैनल लेके आई हूँ, अंगूर रायता। सोचो कितना टेस्टी होगा। इसमें मैंने दही डाली है, अंगूर डाला है, काला नमक और पिसी हुई चीनी। सोचो पता नहीं टेस्टी होगा, क्या पता मुझे टेस्टी लगे, आपको नहीं, क्या पता आपको भी टेस्टी लगे। सो गाइस, मैं अपना चैनल स्टार्ट करती हूँ। चैनल स्टार्ट करने से पहले आपको यही कहूंगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन पे प्रेस करें। लाइक, कमेंट एंड शेयर ज्यादा से ज्यादा। चैनल स्टार्ट हो। आज भी मेरे साथ कोई नहीं आया। चीयर्स। बहुत टेस्टी हो रहा है। मुझे गैस नीचे हटा दो। आज अच्छा हुआ मेरे साथ कोई नहीं है, वरना शेयर करना पड़ता और इतना टेस्टी और मैं शुरू करती नहीं। ये ना अंगूर के दाने हैं, मतलब ग्रेप्स ही है। मजा आ गया। आप भी घर पे ट्राई मारना, गर्मियों के लिए बहुत अच्छी चीज है। बहुत मस्त चीज है, बहुत ज्यादा ही कहूँ मैं तो बहुत टेस्टी है। अच्छा कोई है ही नहीं मेरे साथ, मैंने उनको भी खिलाना पड़ता। अब उनको चिल्लाएंगे हमने ये खाया। मैंने अपना चैलेंज कंप्लीट किया और मुझे चैलेंज करने में मजा भी आया। मतलब सबने सोचा कि गंदा होगा, ऐसा होगा, बट हमें पता है ना कि
कैसा था वो, इतना टेस्टी था ना, माँ कसम यार, मजा आ गया मेरे को तो। मतलब अब तो मैं पूरे समर वेकेशन यही बना के पीने वाली हूँ। बाहर में गया वो कोल्ड ड्रिंक और वगैरह सब, मैं तो यही पीऊंगी। सो यमी मैन। सो गाइज, आपको मैं यही कहूंगी कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन पे प्रेस करें, लाइक कमेंट एंड शेयर ज्यादा से ज्यादा। आज के लिए बस इतना ही, चलो बाय।